and welcome guys in our channel Perfect Bookers. अस्सलामुअलैकुम, नमस्ते और सत श्री अकाल आप सभी को। हमारी पिछली वीडियो तो आपने बहुत प्यार दिया और सब्सक्राइबर्स दिए। इस वीडियो में आप हमें थोड़ा और ज्यादा प्यार दे देना, ठीक है? तो हम खाने वाले हैं स्नैक्स। स्नैक्स तो आप जानते होंगे। स्नैक्स सुन के आपके दिल में क्या आता है? पॉपकॉर्न, टेढ़े मेढ़े, चिप्स, पंगा, कुरकुरे। तो ये सब तो आते ही होंगे आपके दिमाग में। आप तो इन्हें जानते होंगे, इन्हें कहते हैं कुरकुरे। आपने खाए भी होंगे। तो आज हम ये सब खाने वाले हैं। बट ये तो तू ही खा सकती है यार। यार इतनी कम चीजों में हमारा क्या होगा? तो आप देख ही सकते हैं। रेडी लाइक इट। ओके, आज हम खाने वाले ये सारी चीजें। पंगा, कुरकुरे, चिप्स, टगाडर, पॉपकॉर्न। वाले हैं शुरू अपना ये चैलेंज। ओके, तो इसमें अब हम खाने वाले हैं। टाइमर हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं। 5 4 3 2 1 गो। बाहर नहीं करना। बहुत ज्यादा है। गुड लगे उठा लो।
2 3 4 and 5। मैंने पूरे 5 खत्म कर दिए। तू काउंट करवा दे। खत्म तो मैंने भी 5 किया। 1 2 3 4 5। तो आपको कैसा लग रहा है हरकत? पहले जैसा? अच्छा, नॉर्मल इंसानों जैसा? इसलिए आज वीडियो में बोला था कि जो हारेगा वो जीतेगा, और आप देख सकते हैं कि हार के जीतने वाले को नबिया शेख कहते हैं। तो जो हारने वाले को बाजीगर आई मीन नबिया शेख कहते हैं, हार के जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं। आप कब हारी तो मैं हूँ भाई, जो जिंदगी से हारे हुए हैं हम। जिंदगी से हारे। ये चैलेंज हमने कर लिया और मैं बहुत अच्छी तरीके से हार चुकी हूँ। मैं बहुत बुरी तरीके से जीत चुकी हूँ। और मैं कहना चाहती हूँ कि अगर आपको हमें देख के बहुत अच्छा लगा हो या बहुत अच्छे से भी अच्छा लगा हो, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। एंड स्पेशल थैंक्स टू सोनू की दुकान। और अगर आपको हमसे कुछ और चैलेंज करवाना है तो प्लीज कमेंट में हमें बता दीजिए कि आप हमसे कौन सा चैलेंज चाहते हैं, फिर ताकि हम हमारा तीसरा या दूसरा जो भी वीडियो आने वाला हो वो आपके व्यूज पर बेस्ड हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। खराब रखिए तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना। बाय।